जी मनी हेल्थ शो में मैं नेहा बजाज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हमारा शो आगे देखने से पहले करना है आपको एक काम, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, डू हिट द बेल आइकन ऑफ कोर्स। और आज के वीडियो में हमारे साथ जुड़ रहे हैं डॉक्टर सचिन पालवे, जो कि एक पीडियाट्रिशियन है, पिछले 10 सालों से प्रैक्टिस कर रहे हैं और डायरेक्टर हैं पलवे हॉस्पिटल के, जो कि औरंगाबाद में है। डॉक्टर सचिन, जी मनी हेल्थ शो में मैं नेहा आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। थैंक यू सर, क्योंकि आप बच्चों के डॉक्टर हैं और हमेशा सब बच्चों की जो मम्मीज हैं वो एक चीज से बहुत परेशान रहते हैं कि मेरे बच्चे की खांसी नहीं जाती है, वो हमेशा कॉफ करता रहता है या उसको बहुत ज्यादा खांसी रहती है। तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि बच्चों की खांसी की वजह क्या है। हेलो, बेसिकली मैं पहले कफ के बारे में कुछ बताता हूँ। कफ एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। जब भी अपने नाक या मुंह से कोई भी जर्म्स, मिट्टी के कण, पानी या कोई भी लिक्विड विंड पाइप या ट्रैकिया में जाते हैं तो अपनी बॉडी, वो फॉरेन बॉडी रहती है, तो अपनी बॉडी वो फॉरेन पार्टिकल को निकालने के लिए खांसी यानी कफ तैयार करती है। अच्छा। तो बेसिकली कप के दो टाइप्स रहते हैं, एक ड्राई कप और वेट कप। ड्राई कप जिसमें ड्राई कप यानी नॉन प्रोडक्टिव और वेट कप यानी प्रोडक्टिव कप। वेट कप में जब भी वेट कप में अपने बॉडी में या विंड पाइप में कुछ म्यूकस ग्लैंड्स रहते हैं, उसमें म्यूकस तैयार होता है। म्यूकस का काम बेसिकली ये रहता है कि जब भी कोई पार्टिकल उसके अंदर जाता है तो वो ट्रैप करके लंग्स या फेफड़े में जाने ना दे। तो वेट कप में म्यूकस का प्रोडक्शन ज्यादा होता है, जो बेसिकली बाहर जो पार्टिकल्स को बाहर निकालने में हेल्प करता है। सो इट इज अ बेसिकली प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म। और ड्राई कप में ऐसा कुछ भी प्रोडक्शन तैयार नहीं होता है। अच्छा सर, ऐसा क्यों है कि कुछ बच्चों की जो खांसी है वो साल के 12 महीने जाती नहीं है, पेरेंट्स बड़े परेशान रहते हैं, ऐसा क्यों? हाँ, बच्चे जहाँ भी जाते हैं, एक दूसरे में खेलते हैं, तो उनका इन्फेक्शन एक दूसरों में फैल जाता है। अभी जो वेट कफ है, मैं कुछ उसके रीजन बता देता हूँ जिनकी वजह से खांसी आ जाती है, मतलब वेट कफ हो जाता है। या कॉमन कोल्ड या न्यूमोनिया, अस्थमा, सीओपीडी, ये यूजुअली रीजंस रहते हैं, उनमें वेट कफ हो जाता है। और ड्राई कफ मतलब सोर थ्रोट यानी गले में खिचखिचाहट बोलते हैं ना अपन, वैसा। टॉन्सिलाइटिस, साइनोसाइटिस, कुछ बच्चों में एलर्जी रहते हैं, उनके कारण ड्राई कफ होता है। तो बेसिकली रीजंस बहुत सारे रहते हैं और कफ एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है, तो वो बच्चों में बार बार आना जाना चालू रहता है। अच्छा सर, अगर मैं किसी भी कफ की बात करूं, हमेशा रात को सबसे ज्यादा क्यों होती है? बेसिकली जब भी अपन बच्चे सोते हैं या कोई भी बड़े लोग सोते हैं, तो जो सिक्रीशंस है वो थोड़े से अंदर आ जाते हैं। मतलब जो नाक से जो सिक्रीशंस है वो अंदर जो थ्रोट है उसमें चले जाते हैं, तो फिर वो कफ आने के चांसेस रहते हैं। और बेसिकली उसमें कैसे रहता है कि रेस्पिरेटरी और नॉन रेस्पिरेटरी ऐसे दो रीजंस रहते हैं, जिसके कारण जो बार बार कफ रात में तकलीफ चालू हो जाती है। समझो यूजुअली रात के टाइम जो विंड पाइप है उसकी साइज उसकी कम हो जाती है, तो फिर क्या होता है कि खांसी के चांसेस, मतलब बच्चे सांस तो अंदर ले पाते हैं लेकिन बाहर निकलने में तकलीफ होती है, तो फिर वो कफ के थ्रू वो साइज बढ़ाने, मतलब जो विंड पाइप है उसकी साइज बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो फिर उनमें खांसी ज्यादा हो जाती है। अच्छा सर, जिन बच्चों को टॉन्सिल्स की समस्या रहती है, क्या उनको भी खांसी की दिक्कत ज्यादा रहती है? यस। बेसिकली टॉन्सिल्स में क्या होता है कि टॉन्सिल की साइज जब बढ़ जाती है
तो वो जो अपने सांस लेने में उनको बच्चों को दिक्कत होती है और उसमें कुछ सिक्रीशन भी तैयार होते हैं, उसको हम पोस्ट नेजल ड्रिप बोलते हैं। तो वो बच्चे निगल लेते हैं, तो उसके कारण फिर जो म्यूकोसा रहता है वो इरिटेट होता है और फिर बच्चों को खांसी आ जाती है। तो सर बच्चों की कॉफ का ट्रीटमेंट, उसका इलाज आप कैसे करते हैं? और सभी पेरेंट्स को अगर मैं बोलूं कॉफ प्रिवेंशन टेक्निक्स की, बच्चे को क्या क्या चीजें नहीं देनी है, क्या क्या परहेज करने हैं कि खांसी ना हो, वो अगर आप हमारे सभी ऑडियंस के साथ शेयर करना चाहें। ओके, मैं पहले प्रिवेंशन के बारे में कुछ बोलूंगा, फिर ट्रीटमेंट के बारे में आते हैं अपन। वन ऑफ द रीजन, अगर आप फ्रिक्वेंट हैंड वॉशिंग करते हैं तो जो इन्फेक्शन है वो होने के चांसेस कम हो जाते हैं। दूसरा नेजल हाइजीन, अगर अपन नोज क्लीन रखते हैं तो ये भी एक उसमें अपन अगर नेजल हाइजीन बराबर से मेंटेन करेंगे तो कफ होने के चांसेस उसमें कम हो जाते हैं। बच्चे एक दूसरे का जो ग्लासेस से या कुछ यूटेंसिल्स, बर्तन एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, हाँ, तो वो भी अगर अवॉइड करते हैं तो उसमें भी अपने को काफी कफ प्रिवेंट कर सकते हैं अपन। अगर कोई बच्चा बीमार है तो उसको स्कूल में नहीं भेजेंगे तो दूसरे बच्चों को इन्फेक्शन होने के चांसेस कम हो जाते हैं। अलग दूसरी एक बात, अगर अपन बच्चों का टीकाकरण यानी वैक्सीनेशन अगर पूरा कंप्लीट करते हैं, उसमें बहुत सारे वैक्सीन है, लाइक इन्फ्लुएंजा वैक्सीन है, न्यूमोकोकल वैक्सीन है, एच इन्फ्लुएंजा वैक्सीन से, अगर अपन ये बच्चों का टीकाकरण पूरी तरीके से करते हैं तो फिर उनको ये बीमारियां होने के चांसेस कम हो जाते हैं और इसमें कफ प्रिवेंट कर सकते हैं। बैलेंस डाइट है, अगर बच्चे अच्छे से घर में जो पका हुआ खाना अच्छे से खाते हैं, ढेर सारा पानी पी लेते हैं, 7 to 8 आवर्स अगर अच्छे से सोते हैं तो फिर हाँ, तो उनमें भी मतलब बॉडी हेल्दी रहती है और अपनी इम्यूनिटी बढ़ जाती है, तो फिर अपन वो भी एक कफ प्रिवेंशन का एक अच्छा प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म, प्रोटेक्शन है वो। अच्छा, एंड सर ट्रीटमेंट की अगर मैं बात करूं तो ट्रीटमेंट बेसिकली अपने अगर बच्चा कोई भी बीमार होता है तो उसको अगर जल्दी से डॉक्टर के पास, पीडियाट्रिशियन या डॉक्टर आपके नजदीक में जो भी रहेगा उनसे आप सलाह लेते तो ज्यादा बेहतर है। और मैं एक बात बताना चाहूंगा कि मतलब कफ कौन सा मतलब डेंजरस रहता है, ये उसके बारे में कुछ बताऊंगा। जब भी अपने को लगता है कि बच्चे की खांसी बहुत ज्यादा है, सांस की गति बहुत तेज है, सांस लेने में दिक्कत हो रहा है, 3-4 दिन से उसको खांसी है जो कमी नहीं हो रही है, बढ़ रही है, खांसी के साथ बुखार है, तो तुरंत अपना जो पीडियाट्रिशियन है उनकी सलाह लेना बहुत जरूरी है। ट्रीटमेंट में दूसरी बात ये रहती है कि जो एसोसिएटेड सिम्टम्स रहते हैं उसके साथ जो खांसी के लिए कफ सिरप वगैरह देते हैं वो खुद से ना ले, वो ज्यादा बेहतर है, क्योंकि हमें देखना पड़ता है। लोग अधिकतर केमिस्ट के पास जाते हैं और बोलते हैं खांसी का सिरप दे दो। हाँ, क्योंकि उनको पता नहीं रहता है। जब भी हम चेक करेंगे खांसी का रीजन क्या है वो हमें देखना पड़ता है, वो ड्राई कफ है या वेट कफ है वो देखना पड़ता है, उसको एसोसिएटेड सिम्टम्स कुछ है क्या वो देखना पड़ता है, अंदर बच्चे को कुछ निमोनिया के सिम्टम्स है वो देखने पड़ते हैं। हाँ, तो बेटर पीडियाट्रिशियन की सलाह लेंगे तो ज्यादा बेहतर है। बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा। एंड डॉक्टर सचिन, थैंक यू सो मच, आपने अपने बिजी स्केड्यूल से हमारे लिए टाइम निकाला और हमें एजुकेट किया, अवेयर किया। थैंक यू सो मच। थैंक यू। तो ये थे डॉक्टर सचिन जिन्होंने आज हमें कॉफ के बारे में बताया। एंड वाकई में सिर्फ फिल्मों में अच्छा लगता है, रियल लाइफ में वाकई में ये मुसीबत का कारण बन सकता है, स्पेशली अगर बात आपके बच्चों की है तो। आई होप आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अपना फीडबैक जरूर शेयर करिएगा। किसी और टॉपिक पर अगर आप डिस्कशन देखना चाहते हैं जरूर बताइएगा, हम मेक श्योर करेंगे अपने अगले वीडियो में हम उसे जरूर डिस्कस करें। इसी के साथ मैं नेहा बजाज अब आपसे लेती हूँ इजाजत। मिलेंगे जी मनी हेल्थ शो के एक नए वीडियो में, एक नए मेडिकल एक्सपर्ट, एक नए सुपर स्पेशलिस्ट के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए जी मनी हेल्थ शो। अच्छी सेहत हमारा वादा।